बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुजाहिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल EDU ट्रेनिंग। व्यूअर्स, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के इस वीडियो में आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है सर्वे के हवाले से कि वो घराने जो अभी तक अपना ऑनलाइन सर्वे कफालत प्रोग्राम के लिए जिससे आपको 10,500 रुपये की इमदाद हुकूमत फ्राहम करती है, उस प्रोग्राम से अभी तक आप रह चुके थे या आप पहले अहल थे और हुकूमत आपको शामिल नहीं कर रही थी और आपके पास एक मौका था, एक ऑप्शन था कि आप डायनामिक सर्वे इस साल करवा लेते हैं तो आप 13,500 रुपये की किस्त के लिए अहल हो सकते हैं। क्योंकि आजकल जो सर्वे करवाएगा वो 2025 में उसे किस्त मिलेगी और पहले नहीं मिलेगी। इसके अलावा वो घराने जिन्होंने न्यू डायनामिक सर्वे करवाया हुआ है और नाअहल हो चुके हैं, उनकी भी किस्त आ चुकी है। सब की बात नहीं कर रहा, ये क्या डिटेल है, कैसे चेक करवानी है और ये पेमेंट ATM से मिलेगी या रिटेलर से मिलेगी। और हुकूमत ने जो बैंक अल फलाह के जो कस्टमर के साथ साथ जो उनके रिटेलर थे उनकी एक हद बंदी थी, उनको ओपन कर दिए। इस हवाले से भी अपडेट हैं। सर्वे की तारीख बढ़ा दी गई है, इस हवाले से भी अपडेट हैं। और इसके साथ साथ अगर आप मेरे से बात करना चाहते हैं, क्योंकि एक दो व्यूवर्स ने कहा है कि नवीद अकबर का नंबर बताएं। अब मैं आपको नवीद अकबर का नंबर तो कई दफ़ा बता चुका हूं, आपको नहीं याद होता, आप लिख नहीं सकते, तो दोबारा आपको उनका नंबर भी देते हैं, अपना नंबर भी देते हैं, सब चीज़ों को प्रोटोकॉल करते हैं। इसके अलावा और स्कीमें भी हैं। अब देखें, मेरा एक सही मशवरा है तमाम लोगों को, ये जो सर्वेज होते हैं, रजिस्ट्रेशनें होती हैं, अप्लाई होती हैं, अगर कहीं पे कोई अप्लाई है और मुफ्त में है, उसकी फ़ीस नहीं है, तो फिर आपको गलती नहीं करनी, आपको अप्लाई करना है। अल्लाह ताला की ज़ात आपको जो रिस्क लिखा हुआ है वो तो देना है, लेकिन उसके लिए कुछ आपको भी मेहनत करना है। तो जब आप उसकी मेहनत नहीं करेंगे तो शायद उससे आप रह सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए हुकूमत ने न्यू डायनामिक सर्वे की शर्त रखी हुई है, जिसके बगैर आप शामिल नहीं हो सकते। जांच पड़ताल अफराद को भी इसी सर्वे के अमल से हुकूमत ने गुजारना है। तो आप तमाम से गुजारिश है कि इस तरह के सर्वे का हिस्सा बनने के लिए कुछ चंद एक अहम दस्तावेज़ात होती हैं, वो हम आपको कई बार पहले भी बता चुके हैं। लेकिन इस वक्त हमने 30,000 रुपये की किस्त के हवाले से भी आपको अपडेट फ्राहम करना है। याद रहे कि जब हुकूमत ने अपनी छत और अपने घर के प्रोग्राम का आगाज़ किया, क्योंकि मैं इस प्रोग्राम से इसलिए बहुत खुश हूँ, मैं किसी को ये नहीं कहता कि हुकूमत ठीक है, वो हुकूमत ठीक नहीं थी, हुकूमतें सब ठीक होती हैं। लेकिन अब हर बंदे की अपनी सोच है, हर बंदे का एक अपनी ओपिनियन है, तो वो जैसे मर्जी है कहना चाहें। अगर आप मेरे से बात करना चाहते हैं, आपको मेरा नंबर चाहिए और आप कहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें मैं बता सकूं, आपके PMT के मसाइल हैं, आपको इस हवाले से तामन कर सकूं, आपको सही रास्ता बता सकूं, आप मेरे से बात करें, मैसेज पे करें, व्हाट्सएप पे करें, तो उस हवाले से मैं आपको आगे जाके चीज़ें समझा देता हूं। अच्छा, वो लोग उससे पहले के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो में कोशिश करूंगा कि 5-6 मिनट तक महदूद रखूं। मुझे पता है सुबह का वक्त होता है, आपको जल्दी जल्दी कहीं पे जाना होता है, क्योंकि जो लोग तो बाद में वीडियो सुनते हैं वो तो पूरी देखते हैं। सुबह के पास आपके पास बहुत कलील वक्त होता है और हर किसी के पास वक्त बहुत कम होता है। तो क्योंकि एक मजबूरी है कि तमाम वीडियोस जो हैं वो हमें सुबह के वक्त अपलोड करना होती हैं, तो ऐसे तमाम घराने जिन्होंने न्यू डायनामिक सर्वे करवाया है इस साल और उनका स्कोर 32 से ऊपर चला गया है, तो उनको एक किस्त पहले भी मिल चुकी है और शायद ये वाली किस्त भी मिलेगी। क्योंकि DG नवीद अकबर ने बताया है कि ये जो किस्त हम उनको ऐसा ऐसा निकालेंगे, एकदम से नहीं निकालेंगे। उन लोगों को हमने फौरी निकालना है जो सर्वे नहीं करवा रहे, वो हमारी जो है बात नहीं मान रहे, वो मुकर्रर तारीख तक ये इसको सर्वे नहीं करवा पा रहे। अब सर्वे की तारीख पर आ जाती है, 20 अक्टूबर की खबर आ रही है। अब इसके ऊपर मुकम्मल वेरीफाइड करके आप अगली वीडियो में बताएंगे। अब तक की इतलात के मुताबिक सर्वे तारीख 20 अक्टूबर तक बताई गई है, लेकिन 30 के हवाले से तो आपके पास आज ही का दिन है। आप इसको, क्योंकि ये वीडियो मेरी 30 तारीख को ही अपलोड हो रही है, तो मैं तो आपको पिछले कम अज़ कम कई माह से कह रहा हूं कि आप लोग अपना न्यू डायनामिक सर्वे ज़रूर करवाएं, इसके बगैर कोई ऑप्शन नहीं है। तो जब अपनी छत और अपने घर का प्रोग्राम आया था, और उसकी मैं अभी आपको पहले बता रहा था कि बहुत खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? कि उसकी जो पेमेंट्स लोगों को जो है 7.5 लाख मिल चुका है और दूसरा 7.5 लाख भी मिलने जा रहा है। इसकी अप्लाई ऑनलाइन है, आपको कई दफ़ा बताई जा चुकी है, लेकिन उसमें हुकूमत ने पहले NLCR सर्वे के 60 PMT स्कोर शर्त रखी थी, शायद आपको याद होगा, फिर हुकूमत ने उसको ख़त्म कर दिया था। अब इसी तरह वो घराने और ख़ानदान जो हुकूमत के इन प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं, तो न्यू डायनामिक सर्वे और पंजाब सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री के सर्विस दोनों लाजमी हैं।
अब चलते हैं पीएमटी की तरफ। पीएमटी अगर आप चेक करवाना चाहते हैं और आप जांच पड़ताल में हैं, उस हवाले से तो मैंने आपको पहले ही बता दिया हुआ है कि ये नवंबर या जनवरी का महीना अहम है। अब 0800264777 का नंबर डीजी नवीद अकबर का है। आपको पता है कि वो लोग पर्सनल नंबर नहीं देते, जब ई कचहरी होती है तो उस वक्त हम आपको अपनी वीडियोज़ के जरिए उनके नंबर फराहम कर रहे होते हैं। अगर आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी चैनल के अबाउट सेक्शन पर मौजूद है। आई होप्स कि हमने आपको सही तरह से गाइड किया होगा। अगर कहीं पे गलती कोताही हो जाती है तो एक तो माजरत और माफ़ कीजिएगा, और दूसरा हमें बता दीजिएगा ताकि हम आइंदा उसको दुरुस्त कर लें। अल्लाह हाफिज़।